अधिकतर लोगों पाकिस्तान की तरफ से भाई लोगों जो है वो भौंकने की आवाज़ें जो हैं वो आ रही हैं भाई लोगों, अभी भी आ रही हैं। तो अगर आपकी इजाज़त हो तो एक बारी ज़रा, क्योंकि आज एक नया कुत्ता भौंका है भाई पाकिस्तान की तरफ से। क्या नाम है उसका भाई जो नया नया कुत्ता भौंका है आज? जब तक तुम नाम स्पैम करो, मैं जब तक फ़ोन लगा लेता हूँ, उसी को लगा लेता हूँ, डायरेक्ट लगा लेता हूँ उसी को। क्योंकि देखिए, उनका काम है भौंकना और हमारा काम है उस कुत्ते को शांत करवाना और उसको रोटी देना भाई लोगों। क्या नाम है उनका? नहीं नहीं, आप गलत नाम लिख रहे हैं भाई साहब, एक मिनट में बात कर लेता हूँ। गंदी नल्ली औलादो, सेफेस्ट कंट्री, पीसफुल कंट्री कोड। हेलो हेलो, अरे भाई कौन हो तुम? अरे भाई नाम बताओ, कुछ अता पता बताओ भाई, ये क्या बात होती है भाई? अले ले ले मेरे बेटा को